इनफैक्ट छोटे बच्चों में एक बड़े मज़े की बात बताते हैं आपको कि बहुत बार 6 महीने के खाँसी है, कोई ज़ुकाम नहीं है, बच्चे को खाँसी है। देयर इज़ समथिंग कॉल्ड एज़ गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स, GER बोलते हैं उसको जी। हम। वो ये कारण है खाँसी का। आप सोचें किसी एंटी एलर्जिक के बिना आपने एंटी रिफ्लक्स दिया और बच्चे की खाँसी ठीक। पर ये कैसे पता चलेगा कि उसे GER है? तो ये तो डॉक्टर इवैल्यूएट कर पाएँगे अच्छे से। तो बट हाँ, बहुत बार ऐसा होता है कि पेरेंट्स सिर्फ इस प्रॉब्लम के लिए आते हैं हमारी खाँसी नहीं ठीक हो रही बच्चे की और बच्चे को रिफ्लक्स है एंड रिफ्लक्स की आपने दवाई दी और बच्चा ठीक। पूरा वीडियो देखने के लिए फिट रहे इंडिया के चैनल पर जाएं।